सो गाइज मु आज आसी एक बहुत ही सुंदर जगह जोटा कि आमर मडिउबांदा वाटरफॉल जोटा कि आमर दारिंगबाड़ी केवल 13-14 किलोमीटर दूर अवस्थित एवं दासिंगबाड़ी केवल 2 किलोमीटर दूर अवस्थित जोटा कि आमर बहुत ही फेमस जगह बाहर बहुत लोग आसते यहाँ देखा मुझे आसी आपको देखी सुंदर जगह। सो फ्रेंड्स जब भी आप आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट आस नहीं तो आउट ऑफ स्टेट्स आसुँच जदि यही जगह देखापी निश्चय भाव में मुझे रेकमेंड करी दारिंगबाड़ी केवल 14 किलोमीटर 14-15 किलोमीटर दूर अवस्थित एवं दासिंगबाड़ी केवल 2 किलोमीटर दूर अवस्थित जोड़ा कि आमर अच्छी मडिउबांदा वाटरफॉल बहुत ही अलग अलग जगह लोक मैंने आसती एठी को बुलायापी आपने आसतु जगह निश्चय भाव भल लगे। मुझे देखी ये हूँ आपंकर दारिंगबाड़ी रास्ता आपड़ जब भी दारिंगबाड़ी एपटे आसबे आपण मानकू एटा गोटे देखा ये बोर्ड देखा दारिंगबाड़ी अंचल समस्त प्रकार पॉलिथीन व्यवहार निषिद्ध अटे ये एक बोर्ड देखा आपण मानकू एवं आपन को छोट एक सीमेंट एक बोर्ड देखा जो आपन को लिखाई कि मडिउबांदा वाटरफॉल को रास्ता बोली आपण माने देखि पारुथिबे। यही जो रास्ता अच्छी जोटा कि आमर माटी रास्ता जोटा आपनकर दारिंगबाड़ी रास्ता रु आसला परे आपनको राइट साइड देखा जिवो रास्ताटा आपण मानकू देखि पारिबे। आपण ये होची आमर मडिउबांदा रास्ता आ आपण मानकू एपटे देखिबे आपण जदि बामनिया साइड रु आछथि निश्चय भाबरे लेफ्ट रे आपनको एही वाटरफॉल पड़ो। तो चलतु मुझे अबिका मोटो ब्लॉग करके आपको देखेबी कि आमर मडिउबांदार रास्ता किभली अच्छी और मडिउबांदार पूरा सौंदर्य वॉक अराउंड आपको देखेबी। तो चलतु दोस्तों सौंदर्य को उपभोग करवा। सो गाइज फाइनाली आम आसी पहुँची जाइए से जगह जो आम गाड़ी पार्क हुए और लोक मैंने जो मैंने बाहर आसते से रोषेबास कर खाती पिकनिक जो मैंने आसती। तो मुझे देखा चाहिए एक गोटे वॉक अराउंड आपने प्लेस देखी नियंतु जिते भी आपने बाहर आसबे से आपने ये गाड़ी पार्क करेंगे और आप रोषे करके खाईपारे। आपने देखो ये हूँ से जगह जो आपर लोक मैंने जो बाहर आसते से गाड़ी पार्क करती यहाँ हूँ से आम रास्ता और आपने रोषेबास करके भी खाईपारे। तो आपको अबिका देखेबी जो जगह आम भीतर को जीवा जोटा आमर वाटरफॉल अच्छी बहुत ही बढ़िया जगह बहुत ही सुंदर जगह आपण मैंने डेफिनेटली ये जगह को पसंद करेंगे और लाइक करेंगे। मुझे 100% देकी कहीपरि जो मैंने बाहर आसुँच ये जगह देखापी डेफिनेटली से ये जगह भल लगुचे आ जो मैंने प्लानिंग करुँच प्लानिंग करुँच दारिंगबाड़ी आसापी तो डेफिनेटली मुझे रेकमेंड करी आमर यही जगह आसिक देखूँ आपण मैंने ये हूँ आमर से मडिउबांदा वाटरफॉल मुझे अबिका नहीं कि जीवी पूरा स्टेप बाय स्टेप आम तलू को ओह्ल कि जावा और मुझे देखेबी केते सुंदर से जगह है डेफिनेटली आप ये जगह को आसतु और ये जगह को उपभोग करूँ। सो गाइस ये हूँ प्रथम स्टेप आम अबिका जावा आमर से वाटरफॉल को मुझे देखेबी से वाटरफॉल केते बढ़िया है केते सुंदर है। तो चलतु ये जगह को एंजॉय करवा।
सो फ्रेंड्स जिते आप आसुँच बाहर तो मुझे गोटे जिन रेकमेंड करी जदि आप पानी नहीं आसुँच बाहर किसी रोषेबास करने तो वेल एंड गुड। आपड़ जदि पानी आणु ना ताले आमर ये गोटे छोट नदीटे अच्छी एठू आप पानी नहीं ताकू बॉइल करी ताकू भल भाव सिझेकी आप जहाँ भी किसी रोषे करने चाहते रोषे आराम से करेंगे। जदि आप बहुत दूर आसुँच आप तो पानी नहीं आसीपारे किंतु मुझे रेकमेंड करी जदि आप पानी किसी अरेंजमेंट कर आसीपारे सबुठ बेटर हम। जदि भी आप पानी आणु ना तो डेफिनेटली आप नदी पानी नहीं यूज करेंगे कारण बहुत सारा लोक जो मैंने बाहर आसुँच से पानी नहीं आसुना तो एठू से यूज कर। तो चलते अभी आम पुणी थे डाउन को जीवा। सो गाइज आप देखी पार्थिबे ये हूँ से छोट जगह जोड़ा एक काठरे बनाई माने छोट छोट काठरे बनाई। डेफिनेटली यहाँ हूँ दारिंगबाड़ी गोटे 15-16 किलोमीटर दूर में अवस्थित। यहाँ एत डेभलप है ये जगह लोक मैंने बहुत ही कम लोग ये विषय जानते आउ धीरे धीरे लोक या एक्सप्लोर कर। तो ये हूँ आम लोकल भाई मैंने जो मैंने अच्छा लोकल पब्लिक द्वारा ये सब बनाई। तो आपण मैंने रेस्ट करेंगे जो मैंने बाहर आसुँच डेफिनेटली से कहि जो मैंने बाहर आसुँच से बाहर पार्क रे जाई बसिकी बसवा प्लेस से डेफिनेटली बुलिकी आसते किंतु एठी आमर से भाया किसी भी सुविधा नहीं। आपण मैंने यही छोट छोट जिनस जो गुड़ाक आमर लोकल भाई मैंने बनई से जो ये जिनस गुड़ा आप एंजॉय करेंगे। तो चलते अबिका मुझे पुणी थे आपको आउ थे तौक नहीं जी आपने देखिपारे से जो वाटरफॉल अच्छी से बहुत ही सुंदर अच्छी। सो गाइज आम से जगह आसी पहुँची जोटा यहाँ हूँ आमर वाटरफॉल वाटरफॉल को आपण मैंने ऊपर देखिपारे। ठीक अच्छे तो मुझे रेकमेंड करी जो छोट पिला नहीं आसुँच केवे भी जगह को जातु जदियो भी जाऊँच ताहले डेफिनेटली छोट पिला केयर रखु बस टे दूर देखिए कहीं ये बहुत ही ऊपर अच्छी। जदि आप गोड़ खसी जाए ताहले डेफिनेटली किसी ना किसी गोटे दुर्घटना घटियार संभावना अच्छी। तो केवे भी आप रिस्क नियंतु ना छोट पिला जदि आप धरी जाऊँच डेफिनेटली आप दूर देखो। चलतु मुझे देखेबी केते सुंदर आउ रिस्क भी अच्छी से जगहटा। सो गाइस आप देखी पार्थिबे अबिका आम से जगह आसी पहुँची जो मुझे कहूली यहाँ हूँ वाटरफॉल मुझे तल व्यू आपको डेफिनेटली देखेबी। एठू मुझे कहूँ चाहिए यहाँ हूँ से ऊपर जगह आपड़ के छोट पिला नहीं जगह को केबे भी आसतु ना माने यही ऊपर को आसतु नहीं। यहाँ बहुत ही रिस्की अच्छी किंतु बहुत ही सुंदर देखा मुझे देखा निश्चित भाव में चाहिए। गाइस एथिरे हमरो दुईटा रास्ता अच्छी एपटे भी रास्ता अच्छी एपटे भी रास्ता अच्छी। तो आपन एठिके आसला परे आपन चूज करेंगे जो पटे आपनकर जीवार अच्छी। तो अबिका आम एपटे जाऊँ जोटा आम सर्टकट पड़ो कि रिस्क अच्छी आप जब भी जी देखिए जी आम ये रास्त बर्तमान
न तोते मोर बापा मानाई भाप पिला आए लफड़िया मुई पिलाए बेबी बड़िया तुई आओ बेबी मोर गुड़िया मुई पिला काटी नुआ बड़िया समलपुरिया समलपुरिया नाई माने मुई तोर कथा नाई कर तुई मते अथा मानी जा बाबू मोर नाई कर तुई सबके अथा नाई आस तुई घर तोरा नाई कर से ठरा नरा कहले जेते नाई मानु छे रसिया पिला सोना सुन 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 चल बुले नहीं अमर गाने नहीं नहीं कहबू बेले फसे दे मी तते ना चल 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 सुना अमर घर के तू चल नहीं जी तू बेले मोर दिल रहा बुरा हाल सो फ्रेंड्स फाइनली आम पहुँची जाइए से वाटरफॉल रे मडिउबांदा वाटरफॉल रे आपण मैंने देखिपे मो पचरे जो वाटरफॉल अच्छी केते सुंदर देखा जाउची आपण मैंने निश्चय भाव में जगह को आसिक जगार सौंदर्य को उपभोग करें बहुत सारा लोक बाहर आसती आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट आसती आउट ऑफ स्टेट्स आसती जो मैंने दारिंगबाड़ी को आसती डेफिनेटली से जगह को आसती मुझे आपको रेकमेंड करी जदि आप प्लानिंग कर दारिंगबाड़ी बुलिया को डेफिनेटली ये जगह को गोटे ऑप्शंस निहाती भाव रखु आउ ये जगह जब भी आप आसिक बुलिबे तो डेफिनेटली आपको ये जगह भल लगे। सो गाइस जब भी आप एठिक आसुंट तो मुझे कही रखी कि किसी जिनस निश्चय भाव में आपन पाखे नहीं कि आसबे कि खावा जिनस कि स्नाक्स कि पानी नहीं कि आसबे कौन बोली कहले एठी कौन भी प्रकार आपंकर व्यवस्था ना जो आपको पानी मिल पार स्नाक्स मिल पार हाँ निश्चय जो आपको रास्ता बाहर को आप बाहरी पारे से आपको निश्चय भाव में स्नाक्स मिल पानी भी मिल किंतु जो आप भीतर को आसती आपण सहित पानी नहीं आसतु कि स्नाक्स भी नहीं आसतु डेफिनेटली जो आप भीतर को आसबे तल को आसबे आपको हालिया लगे आपको पानी दरकार हम तो पानी ये आपंकर अवेलेबल ना पीवा पानी तो आप निश्चय भाव में आप सहित पानी बोतल किसी स्नाक्स नहीं कि आसतु। सो गाइज ये थिला आपनकर वाटरफॉल मडिउबांदा मु आपनको वॉक अराउंड भी देखैली आपनको यही जगह भी देखैली। सो फ्रेंड्स मु आशा रखिबी मोर ए वीडियो ए जगह आपन मानको निश्चय भाव में पसंद आसीबो आपन निश्चय भाव में ए वीडियो को भल पाइबा देबे जदि आपन प्रथम थर मो चैनल रे आछंती निश्चय भाव में मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु कारण मु सब बेले अलग अलग जगह को एक्सप्लोर करे मु बुलिबा सहित आपनको मध्य मु नुआ नुआ जगह देखैबी आपन मानको अलग अलग जगह मध्य मु आगामी दिन मानकर देखैबी बहुत ही जल्दी आसीबी पुणी तरे एमिति किछि वीडियो सहित नुआ जगह सहित से पर्यंत आपनकर जत्न नियंतु एवं परिवारकर जत्न नियंतु। जय हिंद जय भारत।